हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू माय चैनल स्टडी इंग्लिश विद अभी। आज हम आपको क्लास 12th की पोइट्री का 10वां लेसन द सॉन्ग ऑफ द फ्री पोएम की डिफ़िकल्ट वर्ड्स की मीनिंग और उसकी हिंदी बताने जा रहे हैं, जिसे स्वामी विवेकानंद जी ने लिखा है। द wounded snake its hood unfurls, the flame stirred up doth blaze, the desert air resounds the calls of heart-struck lions rage. Wounded means injured, घायल. Hood means head, सिर. Snake means सांप. Unfurls means unfold, फैलाता है. Flame means आग की लपट. Stirred up means shaken, ऊपर उकसाने पर. Death means does. Blaze means to burn with flame, तेजी से जलना या चमकना. Desert means रेगिस्तान. Resounds means echoes, गूंजता है. Calls means roar और cries, दहाड़ता है या चिल्लाता है. Heart struck means deeply wounded, अधिक घायल. Rage means angers, क्रोध. The wounded snake its hood unfurls. कवि कहता है कि जब सांप के ऊपर हमला किया जाता है और वह घायल हो जाता है, तभी वह अपना सिर उठाता है. The flame stirred up doth blaze. आग को हिलाने पर उसकी लपटें ऊपर की ओर तेजी से उठती हैं. The desert air resounds the calls of heart-struck lions rage. चोट से घायल होने पर जब शेर दहाड़ता है तो उसकी आवाज़ रेगिस्तान की हवा में गूंजती है. The cloud puts forth its deluge strength when lightning cleaves its breast. When the soul is stirred to its inmost depth, great ones unfold their best. Put forth means presents, प्रस्तुत करता है. Deluge means heavy rainfall, मूसलाधार वर्षा. Strength means शक्ति. Lightning means चमकती है. Cleaves means spills, चीर देती है. Breast means सीना. Soul means spirit, आत्मा. Stirred means agitated, झकझोरता है. Inmost means deepest, सबसे अधिक. Ones means people, लोग. Unfold means reveal, प्रकट करता है. The cloud puts forth its deluge strength when lightning cleaves its breast. कवि कहता है कि जब आकाश की बिजली बादल का सीना चीर देती है, अर्थात पूरे जोर से चमकती है, तभी बादल मूसलाधार वर्षा करते हैं. When the soul is stirred to its inmost depth, great ones unfold their best. कवि कहता है उसी प्रकार जब आत्मा अपने अंतर मन को झकझोर देती है, तभी महान व्यक्ति अपनी श्रेष्ठतम योग्यता को दिखाते हैं. Let eyes grow dim and ears grow faint, and friendship fail and love betray. Let fate its 100 horrors send, and clotted darkness block the way. Grow means become, हो जाना. Dim means धुंधला. Faint means दुर्बल या कमज़ोर. Betray means
टू बी डिसलॉयल, धोखा देना या विश्वासघात करना। फेट मीन्स लक, भाग्य। हॉरर्स मीन्स फियर्स, भय। लेट आइज ग्रो डिम एंड ईयर्स ग्रो फेंट। कवि कहता है, चाहे आंखों का प्रकाश धुंधला हो जाए या हृदय कमजोर हो जाए, एंड फ्रेंडशिप फेल एंड लव बिट्रे, मित्रता असफल हो जाए और प्रेम में धोखा मिले तो हो जाने दो। लेट फेट इट्स 100 हॉरर सेंड, चाहे भाग्य सैकड़ों विपत्तियां भेज दे, एंड क्लॉटेड डार्कनेस ब्लॉक द वे, और पूर्ण अंधकार मार्ग को अवरुद्ध कर दे तो करने दो। एंड नेचर वर वन एंग्री फ्राउन टू क्रश यू आउट, स्टिल नो माई सोल यू आर डिवाइन, मार्च ऑन एंड ऑन, नॉट राइट नॉट लेफ्ट बट टू द गोल। नेचर मीन्स नेचुरल कॉमिटीज, प्राकृतिक आपदाएं। फ्राउन मीन्स ग्लूमी लुक, त्योरी। स्टिल मीन्स इवन देम, तो भी। टू क्रश मीन्स टू डिस्ट्रॉय, कुचल डाले। डिवाइन मीन्स गॉडली, ईश्वरीय। मार्च ऑन मीन्स गो ऑन, आगे बढ़ते रहो। एंड नेचर वर वन एंग्री फ्राउन टू क्रश यू आउट, स्टिल नो माई सोल। कवि कहता है कि प्रकृति तुमसे नाराज होकर तुम्हें मिटा डाले या कुचल डाले, तब भी तुम आत्मज्ञान प्राप्त करते रहो। यू आर डिवाइन, मार्च ऑन एंड ऑन। तुम दिव्य हो, निरंतर आगे बढ़ते रहो। नॉट राइट नॉट लेफ्ट बट टू द गोल। न दाएं मुड़ो न बाएं मुड़ो, बल्कि अपने जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निरंतर आगे बढ़ते रहो। निश्चित रूप से तुम्हें सफलता मिलेगी। यदि आप सबको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।